अस्सलाम वालेकुम। वो तमाम दोस्त जो इनके चूज़े दाना खाना छोड़ देते हैं या कोई बीमारी में मुब्तला हो जाते हैं जिस वजह से वो खुराक नहीं ले पा रहे होते, ये उनके लिए एक छोटा सा मशवरा है। ये सिरिलैक है, 20 रुपए का मार्केट में मिल जाता है इजीली। ठीक है, ये हो गया। इसके अलावा एक इंजेक्शन है, ये टेरामाइसिन के कैप्सूल है, मैंने खोल करके इस तरह से सेव करे में ये ले लिया। एक बर्तन ले लें, ये मैंने बना लिया है। एक ये अल्फ़ा का इंजेक्शन ले लीजिए जिसका नोज़ल कुछ इस तरह से होता है। ठीक है, ये ले लिया। एक छोटा सा पाइप ले लीजिए। ये इसको इंजेक्शन में आपने, सॉरी मैंने एक हाथ से मोबाइल पकड़ा हुआ है, आपको बताता हूँ मैं। इस तरह से इंजेक्शन पे आपने पाइप चढ़ा लिया। इससे ये है कि चूज़े को मुंह में अंदर नहीं डालना पड़ेगा, ये नलकी डायरेक्ट हलक में चली जाती है और इजीली आप चूज़े को फीड करा सकते हैं। अब मैं आपको दिखाता हूँ कि आपने फीड को, जैसे ये सिरिलैक बना लिया आपने थोड़ा सा आधा पैक। ठीक है, और इसके अंदर ये आपने टेरामाइसिन का कैप्सूल मिला लिया। ये जो कोई भी मेडिसिन आप देना चाहें कि जो कि उसके बुखार को कम कर सके। मेरे चूज़ों को चूँकि बुखार हो रहा है, इस वजह से मैंने टेरामाइसिन मिलाया है इसके अंदर। ये देखिए, इसको रात ठंड लगी है, अब ये नाक बंद है इसकी नज़ले से और मुंह खोल खोल के बार बार सांसें ले रहा है। मैं आपको दिखाता हूँ उसको फीड कैसे करानी है। ये देखिए, इसको फीड कराई मैंने माशाल्लाह से, पोटा भी आप देख सकते हैं। ठीक है, पेट में खुराक होगी, दवाई जाएगी, दवाई अपना काम करेगी और इंशाल्लाह अल्लाह के फजल से आपका चूज़ा बिल्कुल सेहतयाब हो जाएगा। ये एक और चूज़ा है। ठीक है, ये भी यही कंडीशन है इसकी, लेकिन ये मुंह खोल के सांस नहीं ले रहा, बस ये बुखार कैसा है, सुस्त हुआ पड़ा हुआ है, तो मैंने सोचा थोड़ा सा इसको भी देता हूँ। तो अब आप देखिएगा कि मैं इसको कैसे पैरों में दबाता हूँ और किस तरह से इसको फीड देता हूँ। चलो बस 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 बस, बढ़िया।
चलो जाओ, ये देखिए इसका ये पोटा भर गया। ठीक है, चलो जाओ जाओ। ये देखिए मैंने इन दोनों चूज़ों को फीड करा दी है। ये तरीका होता है आर्टिफिशियल तरीके से फीड कराने का। आपने फीड करानी है, पेट में ग़िज़ा होगी, बीमारियों से लड़ने के लिए ख़ुद इनमें ताकत आ जाएगी। ये एक मेरा अपना आज़मूदा नुस्खा है। मैंने अपने बहुत सारे मुर्गा मुर्गियों को इसी तरीके से सेट किया है कि कोई भी दवाई जो डॉक्टर सजेस्ट करता है मैं उसको सिरलैक के अंदर मिलाकर इस तरह से इनको देता हूँ। दवाई भी चली जाती है इनके पेट में, और इस तरह से अभी थोड़ी देर पहले आपने देखा था कि ये मुंह खोल के सांस ले रहा था, लेकिन अब माशाल्लाह सांस का मसला इसको नहीं है, लेकिन बुखार की वजह से ये सुस्त होकर खड़ा हुआ है। इंशाल्लाह ये शाम तक बिल्कुल सेट हो जाएगा। मैं आपको शाम की भी वीडियो इसको अपलोड करके दिखाऊंगा कि ये एक ही दिन में ये चूज़ा किस तरीके से सेट होकर खड़ा होता है। शिफा देने वाली अल्लाह की ज़ात है, हम लोग सिर्फ कोशिश कर सकते हैं और मेहनत कर सकते हैं। ये सबक हमें हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिया है। तो उम्मीद करता हूँ आप तमाम दोस्तों को ये वीडियो पसंद आएगी। मेरे हक़ में दुआ कीजिएगा।